الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون صدق الله مولانا العظيم وقال النبي صلى الله عليه وسلم التقوى هاهنا وأشار إلى صدره أو كما قال عليه الصلاة والسلام اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد مبارك وسلم. میرے محترم بزرگوں اور دوستوں اور عزیز دینی ایمانی بھائیوں, انسان جو دنیا میں زندگی گزارتا ہے وہ بے مقصد زندگی نہیں گزارتا بلکہ با مقصد زندگی گزارتا ہے. انسان دنیا میں چیزوں کا اور اسباب کا جو استعمال کرتا ہے اس کا کوئی نہ کوئی مقصد ہوتا ہے. بے مقصد اسباب کو اور چیزوں کو استعمال نہیں کرتا. اگر کوئی شخص گاڑی اسٹارٹ کرتا ہے اور گاڑی پر سوار ہوتا ہے تو اس کے کہیں نہ کہیں جانے کا مقصد ہوتا ہے, تبھی وہ گاڑی اسٹارٹ کرتا ہے. اور اگر کوئی شخص گھر میں آگ جلاتا ہے یا چولہا سلگاتا ہے تو اس کے چولہا سلگانے کا کوئی مقصد ہوتا ہے, بے فائدہ وہ آگ نہیں جلاتا. اور ایسے ہی کوئی شخص مارکیٹ پہ آتا ہے یا بازار جاتا ہے تو کسی نہ کسی مقصد کے تحت جاتا ہے. بے مقصد ایسے ہی گھومتا پھرے بازاروں میں اور مارکیٹوں میں, یہ اس کا کوئی مقصد نہ ہو تو ایسا انسان بے وقوف کہلاتا ہے. کوئی نہ کوئی مقصد ہوتا ہے کسی بھی کام کے پیچھے. آپ اسٹیشن پر جا کر لوگوں سے پوچھو کہ آپ ٹرینوں میں کیوں سوار ہوتے ہو, اور آپ بس اسٹاپ پر جا کر لوگوں سے پوچھو کہ آپ بس میں کیوں سوار ہوتے ہو, تو کوئی یہ نہیں کہے گا کہ ہمارا صرف مٹر گشتی کرنے کا شوق ہے اور ہم دل چاہ رہا تھا کہ ٹرین میں سفر کریں تو آ گئے, بس جی میں آیا سفر کرنا تو ہم ٹرین میں سوار ہو گئے. میرا جی چاہ رہا تھا کہ میں ادھر سے ادھر گھومتا پھروں, اس وجہ سے میں ٹرین میں سوار ہوا ہوں. کوئی یہ نہیں کہے گا. اور اگر کوئی یہ کہتا ہے تو آپ اسے بیوقوف کہیں گے. یہ بیوقوف احمق ہے جو پیسہ خرچ کر کے ٹرین میں بس اسی لیے چڑھ رہا ہے, سوار ہو رہا ہے کہ بس مجھے ادھر سے ادھر پھرنا ہے, گھومنا ہے. اس کا مقصد ہوتا ہے, اس کو کوئی اہم ہوتا ہے, کسی بنیاد پر وہ سفر کرتا ہے. وہ اسٹیشن پر آپ اس سے پوچھیں گے تو ضرور کہے گا کہ میں ٹرین میں اس لیے سوار ہوا ہوں کہ مجھے حیدرآباد پہنچنا ہے, مجھے دلی پہنچنا ہے, مجھے اورنگ آباد پہنچنا ہے, میں بے مقصد ٹرین میں سوار نہیں ہوا ہوں. اگر کوئی بس میں سوار آپ اس سے پوچھتے ہیں تو وہ یہ ضرور کہے گا کہ مجھے فلانے گاؤں پہنچنا ہے, فلانے ضلع میں مجھے پہنچنا ہے, میں اسی وجہ سے سوار ہوا ہوں. اگر کوئی شخص یہ کہے, آپ اس سے پوچھیں کہ بھائی یہ ترکاری آپ نے کیوں خریدی ہے, سبزی ترکاری کیوں خریدی ہے, اگر وہ کہتا ہے کہ میں سبزی اور ترکاری کو خرید کر گھر پر لے جا کر پھینک دوں گا یا کچرا کنڈی میں ڈال دوں گا, تو آپ اسے بیوقوف کہیں گے. یہ بیوقوف ہے, ترکاری خریدتا اور پھینک دیتا ہے. کسی خاتون سے آپ گھر میں چولہا چلگائے
और अर्जुन ने आपसे कहा कि क्यों सिलगाते हो, क्या वजह? तो कहते कि नहीं नहीं बस ऐसे ही सिलगा दो। तो आप घर में चिल्लाएंगे कि बेवकूफ है, पागल है, कि बिना किसी मकसद के आग जला रहे हो। आग के जलाने का भी मकसद है खाना पकाया जाए, तरकारी लाने का भी मकसद है कि काट कर उसको बनाकर खाया जाए, ट्रेन में सवार होने का भी मकसद है कि एक मंजिल से दूसरी मंजिल तक पहुंचा जाए। हर काम का कोई ना कोई मकसद है। बिना मकसद के अगर कोई काम करता है तो बेवकूफ इंसान कहलाता है, वो अहमक इंसान कहलाता है। तो मेरे जिस साथियों, ये रमजान के रोजे, ये रात की तरावियों का क़याम और ये जिक्र अस्कार और इसी तरीके से दीगर इबादतें, ज़कात का अदा करना और इसके अलावा दीगर इबादतें रमज़ान के महीने में करना, ये बेमकसद नहीं है। क्या फ़ायदा है कि रात में 20-20 रकात तरावी पढ़ रहे और कोई शख्स कह के मैं बस पैरों को थका रहा हूँ वक्त में, ये तो बेवकूफ़ है, और बस दिन भर भूखा रहे और 30 दिन भूखा रहकर गुजार दे, रोजे का कोई मकसद ही हासिल ना हो तो फिर कोई हासिल ही नहीं हुआ। इसका कोई ना कोई मकसद है। 30 दिन अल्लाह हमें भूखा रखवा के क्या करवाना चाहते? रोजाना 20 रकात कुरान करीम तरावी में सुनवा कर और पढ़वा कर हमें क्या करवाना चाहते अल्लाह? क्या वजह है? और इसी तरीके से ताखरातों में जगवा कर अल्लाह को क्या मकसूद है? पर अल्लाह कुरान पाक में इसके मकसद को वाज़े कर रहा है। अल्लाह खुद वजाहत दे रहे हैं कि या अय्युहल्लज़ीना आमनु, ओ ईमान वालों। और अजीब बात है, अजीब जुमला अल्लाह ने यहाँ पर लाया। अल्लाह चाहते तो कहते हो मुसलमानों तुम पर रोजे फर्ज किए गए, लेकिन जब किसी से मोहब्बत होती है तो उसका जाब्ता ये होता है कि बजाय नाम के पुकारने के उसकी सिफत के साथ पुकारा जाता है, उसमें और ज़्यादा मोहब्बत झलकती है। आप अपने बेटे को अब्दुलरहमान अगर नाम है या अब्दुल्ला नाम है तो आप उसे अब्दुल्ला पुकारें या अब्दुलरहमान पुकारें, उसमें वो मोहब्बत नहीं दिखाई देगी। अगर आप उसके बजाय ये कहते कि ओ मेरे बेटे, ओ मेरे पोतरे, ओ मेरे लाल, ओ मेरे जिगर के टुकड़े, तो यहाँ मोहब्बत का एक एहसास होता है कि नहीं, यहाँ इसे मोहब्बत ज़्यादा है। इसीलिए कह रहे हैं ओ मेरे बेटे आओ, ओ अब्दुलरहमान आओ। इन दोनों में थोड़ा सा फर्क है। ऐसे ही अल्लाह ताला ने ये नहीं कहा कि ओ मुसलमानों, कहा कि या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ओ ईमान वालों, ओ अल्लाह के नाम पर मर मिटने वालों, ओ एक अल्लाह की गवाही देने वालों, तुम्हें मोमिन कहकर अल्लाह ने पुकारा है। क्या है अल्लाह क्या कहना चाहते हो? कि कुतिबा अलैकुमुस्सियाम, तुम पर रोजे फर्ज किए गए, तुम पर रोजे फर्ज किए गए। और कोई अजीब बात नहीं है, अनोखी बात नहीं है, और कोई नई बात नहीं है कि तुम पर जो रोजे फर्ज किए जा रहे हो तो तुम डर जाओ, खौफ हो जाओ कि 30 दिन रोजाना भूखा रहना है। क्या मकसद है? क्यों किया जा रहा है? आप परेशान मत हो, आप कोई नई उम्मत नहीं हो कि तुम पर रोजे फर्ज किए गए। कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम, तुमसे पहले उम्मतों पर भी और तुमसे पहले नबियों और उनकी उम्मतों पर भी और उनके मानने वालों पर भी हमने रोजे फर्ज किए गए, कि जैसा उन लोगों पर रोजे फर्ज किए गए थे वैसा ही तुम पर रोजे फर्ज किए जा रहे। हर नबी के अलग अलग रोजे रहे हैं। कोई साल भर रोजे रखा करता था, किसी का एक दिन रोजा होता तो दूसरे दिन इफ्तार हुआ करता था, कि आज सहरी की तो कल सहरी के वक्त उसका इफ्तार होता था और उसी के साथ साथ रोजा शुरू हो जाता था। तो कोई 2 महीने के रोजे रहते थे तो किसी को अलग रोजे रखने का अहकाम आए थे। हर नबी को अलग अलग एतबार से रोजे दिए गए। ये इस उम्मत का इम्तियाज है कि साल भर में पूरे 1 महीने के रोजे इस उम्मत मुस्लिमों को अता किए गए, उम्मत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आप पर रोजे फर्ज किया जाना कोई नई बात नहीं है। कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम, तुमसे पहले उम्मतों पर भी रोजे फर्ज किए गए थे। या अल्लाह क्या मकसद है? सारी उम्मत को 30 दिन भूखा रखवाने से आपको क्या फायदा हासिल होता है? क्या अल्लाह के खजाने में कमी हो गई है? क्या अल्लाह के पास खाने के खजाने कम पड़ गए? क्या अल्लाह ये चाह रहे कि भाई 30 दिन भूखा रखे, साल भर का स्टॉक हमारे पास जमा हो जाएगा? ऐसा भी नहीं। अल्लाह खुद मकसद को वाजे कर रहा है। आगे बयान करते कि लअल्लकुम तत्तकून, 30 दिन भूखे रखवाने का मकसद रोजों में, रोजे रखवाने का मकसद और रात में तरावी पढ़वाने का मकसद और ऐसे ही ताक रातों में जगाकर अल्लाह को मनवाने का जो मकसद है, वो एक मकसद कुरान पाक बयान कर रहा है और वो है कि लअल्लकुम तत्तकून,
कि तुम्हारी जिंदगियां वो तकवे से मुजयन हो जाए, तुम्हारी जिंदगियां वो तकवे से मुतसिब हो जाए और तुम्हारी जिंदगियों में तकवा आ जाए। और तकवा एक ऐसा मजमून है कि कुरान पाक में इसको बारह जगहों पर और बारह आयतों में भी बयान फरमाया है। तकवे की आयतें कुरान में ऐसे ही चमकती है जैसे जमीन वालों के लिए आसमान के सितारे चमकते, जैसे आप आसमान में देखे जगह जगह सितारे चमकते नजर आते, बिल्कुल बेआईनी इसी तरीके से कुरान पाक अगर आप उठाकर देखते हैं तो जगह जगह अल्लाह कह रहे लअल्लकुम तत्तकून वत्तकून या अय्युहन नास तत्तकू रब्बकुम या अय्युहल्लज़ीना आमनू तत्तकूल्लाह। ओ ईमान वालों अल्लाह से डरो, ओ लोगों अपने रब से डरो। और हर नबी की दावत में यही आवाज लगाई जा रही है इन मकूम शुएब अल्लाह तक तकूर शुएब अलैहिस्सलाम अपनी कौम को दावत दे रहे तो कह रहे कि डरो अल्लाह से, अल्लाह से डरो। हजरत सालेह अलैहिस्सलाम अपनी कौम को दावत दे रहे इस मकूम सालिहुन अल्लाह तक तकूर अल्लाह से डरो, यहाँ तकवे की दावत। हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम तकवे की दावत दे रहे, हजरत लूत अलैहिस्सलाम की दावत में तकवे का तज़किरा है। सारे अंबिया की दावत का निचोड़ है तकवा, कि अल्लाह से डरो, अल्लाह से खौफ खाओ। रोजे का मकसद ये बयान किया गया कि हमारी जिंदगियों के अंदर वो कैफियत पैदा हो जाए जो अल्लाह चाहते हैं। और अगर 30 दिन रोजा रखने के बाद भी अगर किसी के दिल की कैफियत नहीं बनी तो समझ जाए कि उसके सिवाय भूखा रहने के उसे कुछ हासिल नहीं हो, सिवाय भूखा रहने कि भूखा तो कोई भी रह जाता है, मिस्कीन भी रह जाएगा, फकीर भी रह जाएगा, जिसे दो खाने का ना मिले वो भी भूखा रह जाएगा। लेकिन उनमें और हमें भूखा रखवाने का मकसद क्या है? और भी मुहद्दिसीन ने दीगर मकासिद इसके बयान किए, वाजे किए, लेकिन कुरान करीम जो वाजे कर रहा है वो है तकवा। कि कहते किसे तकवा और किस चिड़िया का नाम है तकवा, और कुरान करीम बार बार क्यों इस आयत को दोहराता है और क्यों इस सिफत के साथ इस उम्मत मुहम्मदिया को मुजयन होने की तलकीन की जा रही है कि क्या चीज़ है तकवा। उलमा से जब इसके बारे में पूछा गया, मुफस्सिरीन से पूछा गया, मुहद्दिसीन से पूछा गया, हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला से पूछा गया कि मत तकवा, तकवा कहते किसे, तो आप कह रहे कि हिय अल-खौफ़ु मिनल जलील, अत्तक्वा हिय अल-खौफ़ु मिनल जलील वल-फ़नाअतु अलल-ख़लील वल-इस्तिअदादु अलर-रहील। कि तकवा नाम है अल्लाह के सामने खड़े होने से डरने का, कि कल क़यामत के दिन अल्लाह के सामने खड़ा होना है और अल्लाह के सामने एक एक पाए का, एक एक पैसे का, एक एक ईंच का, एक एक ईंट का हिसाब देना है और एक एक कतरे का हिसाब देना है। इस बात से इंसान के अंदर डर पैदा हो जाए, इसी का नाम तकवा है। वल क़नाअतु अलल क़लील और थोड़े पर राज़ी हो जाने का नाम तकवा है। और के चक्कर में, मजीद के चक्कर में तमाम हुदूद को पार कर दे और हराम कार्यों तक इंसान पहुंच जाए और ये ना देखे कि कहाँ से कमाई आ रही है, हराम की आ रही है, हलाल की आ रही है, मजीद के चक्कर में तमाम हुदूद को ख़त्म कर दे और हर चीज़ के आने की ख्वाहिश रखे, ये इंसान के मुत्तकी होने की अलामत नहीं है। वल क़नाअतु अलल क़लील कि जितना मिला है उसी पर क़नाअत करे, उसी पर सब्र करे। अल्लाह ताला ने जब कलम को लिखा था, कलम बनाया था, सारी कायनात की तकदीर जब लिखी थी तो कलम से कहा था कि लिख, सारी कायनात की तकदीर जब अल्लाह लिखना चाह रहे थे कि कौन मरेगा, कौन जिएगा, कौन कितना कमाएगा, कौन कितना रहेगा, किसके साथ क्या होगा, किसके साथ क्या अच्छा होगा, तो कलम से कहा था कि लिखो। कलम जब बनाया गया तो कलम ने कहा था कि माजा उक्तुबु या अल्लाह, ऐ अल्लाह क्या लिखूं मैं, तो कहा था कि उक्तुब, लिखना शुरू कर के तू लिख के जो मेरे फैसलों पर राजी नहीं होता, कि जो मेरे फैसलों पर राजी नहीं होता और वलम यस्बिर अला बलाई और जो मेरी तरफ से आने वाली मुसीबतों पर सब्र ना करे, वमन लम यस्तस्लिम अला कज़ाई जो मेरे फैसलों पर राजी ना हो, वलम यस्बिर अला सबा अला बलाई और जो मेरी तरफ से आने वाली मुसीबतों और बलाओं पर सब्र आंकुआ ना हो, फलियत रब बन सिवाई तो उसको चाहिए कि उसके अलावा किसी और को अपना रब बनाए, किसी और का रब बना ले। ये हालात आएंगे, परेशानियां आएंगी, मुसीबतें आएंगी, लेकिन उन पर जम जाना और जो कुछ अल्लाह ने दिया है उस पर क़नाअत कर लेना, इसी का नाम है तक़वा। कि वल क़नाअतु अलल क़लील वल इस्तिअदादु अलर रहील वल इस्तिअदादु लिर रहील के आखिरत के सफर की तैयारी करना, आखिरत के सफर की तैयारी करना, यह है इसी का नाम तक़वा।
हजरत उबई इब्ने काब रज़ी अल्लाह तआला को बड़े कारी कुरान है, हजरत उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह तआला वो के खलीफा है, हजरत उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह तआला के खिदमत में पहुंचे, उमर इब्ने खत्ताब रज़ी अल्लाह तआला ने पूछा कि मत तक्वा उबई इब्ने काब कारी कुरान, कारी कुरान से मुराद वो नहीं कि जो आज के दौर में कारी होते पढ़े जाते, उस जमाने में कारी कुरान उसे कहा जाता था जो उलूम दीनिया का रखने वाला होता था, जिसके सीनों के दरमियान तमाम उलूम पेवस्त होते थे उसे कारी कुरान कहा जाता था, और जैसे हाफिज हदीस उसे कहा जाता था, हाफिज उसे कहा जाता था जो 1,00,000 अहादीस को अपने सीने में याद रखने वाला रिवायत के साथ उसे हाफिज कहा जाता था। तो हजरत उबई इब्ने काब से हजरत अमीरुल मोमिनीन उमर बिन खत्ताब रज़ियल्लाहु अन्हु पूछ रहे कि मत तक्वा, तक्वा किसे कहते, तो हजरत उबई इब्ने काब रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते कि या अमीरुल मोमिनीन तक्वा कहते हैं कि आप किसी पगडंडी के रास्ते से जा रहे हो और रास्ते में सारे रास्ते से कांटे बिछे हुए हो, और आप ये करें कि मैं सबसे पहले इस तरीके पर इस रास्ते पर अगर सफर करना होता हो तो मैं इस अंदाज से सफर करता हूँ कि उशम्मिर अंसाकी, मैं अपने दोनों बाजुओं को समेट लेता हूँ, अपने कपड़ों को समेट लेता हूँ, एक कदम उठाता हूँ और दूसरा रखने से पहले सोचता हूँ कि कहीं कांटा मेरे पैर के नीचे ना आ जाए, कहीं कांटा मेरे कदम के नीचे ना आ जाए, कोई कांटा मेरे पैर में ना चुभ जाए, मखाफत अयुसी बनी शौक अयुसी बनी शौक, इस डर से कदम को उठाता हूँ कि कोई कांटा मेरे पैर में ना आ जाए और मुझे चुभ ना जाए। ऐसे ही इस दुनियावी जिंदगी के अंदर एक इंसान की जिंदगी के अंदर गुनाहों के कांटे रास्ते में लगे हुए, और इस डर से कदम को उठाना है कि कोई गुनाहों का कांटा हमारी जिंदगी में चुभ ना जाए, कोई कांटा लग ना जाए, इसका नाम है तक्वा, इसी का नाम है तक्वा। और इन रोज़ों को रखवाने से यही कुछ चाहा जा रहा है कि अल्लाह के सामने खड़े होने का डर पैदा हो जाए, इंसान के दिल में कपकपी पैदा हो जाए, और इंसान के सामने जब अल्लाह का नाम आए तो एक थरथराहट उसके जिस्म में छुट जाए कि अल्लाह के सामने मुझे खड़ा होना है। हजरत हबीब बिन उमर रहमतुल्लाह अलैह ताबई है, वक्त के 9 साथी थे, बादशाह रोम ने गिरफ्तार कर लिया, मलिक रोम ने गिरफ्तार कर लिया, 9 साथियों को कत्ल करवा दिया गया। जब हबीब बिन उमर रहमतुल्लाह अलैह का बारी आई, उनका जब नंबर आया कत्ल करवाने का, तो देखा बादशाह ने उस वक्त का जो बादशाह था कि अपने ईमान का बड़ा पक्का नजर आ रहा है, चलो चलते इसकी आजमाइश करते, इसके ईमान को आजमाते। हबीब बिन उमर रहमतुल्लाह अलैह को एक जेल में डाल दिया गया, और उस वक्त का जो बादशाह था उसने अपनी खूबसूरत दो शीजा शहजादी को हबीब बिन उमर रहमतुल्लाह अलैह के जेल में भेज दिया कि जाओ हबीब बिन उमर को उसके ईमान से फुसलाओ और बहकाओ, उसके ईमान का खात्मा कर दो, इस अंदाज से उसे अपने दामे फरेब में तुम उसे झोंक दो। वो गई खूबसूरत शहजादी थी, बादशाह की बेटी थी, सारे रूम का हुस्न उसके अंदर चिमटा हुआ था। वो जेल खाने में गई जहाँ हबीब बिन उमर कैद थे, तो हबीब बिन उमर रहमतुल्लाह अलैह के पास जाकर वो पूरी कोशिश करने लगी कि किसी तरह हबीब बिन उमर एक आँख उठाकर इस लड़की की तरफ देखे। मैं और आप अगर रोते तो कहते कि बड़ा अच्छा मौका अल्लाह ने दिया है, हम कब के अपने ईमान से हाथ धो बैठते, कब का अपना ईमान गारत हो जाता। लेकिन वो तावही था वक्त का, हबीब बिन उमर रहमतुल्लाह अलैह, 1 घंटे 2 घंटे की बात नहीं है, 1 दिन और 1 रात की बात नहीं है, पूरा 1 दिन गुजरा, 1 रात गुजरी, पूरा दूसरा दिन गुजरा, दूसरी रात गुजरी, तीसरा दिन आया और तीसरी रात गुजरी, मुसलसल 3 दिन 3 रात गुजर गए। लड़की कोशिश करती रही कि किसी तरह हबीब बिन उमर रहमतुल्लाह अलैह एक आँख उठाकर इस खूबसूरत हसीन दोशीजा की तरफ देख ले और अपने ईमान से हाथ धो बैठे। लेकिन क्या मजाल थी हबीब इबन उमर तावही रहमतुल्लाह अलैह की कि एक आँख उठाकर के उस लड़की की तरफ देखते आखिर में उसने पैर को पटका और दरवाज़ा खोला और अपने बाप के दरबार में पहुंची और कहा कि या अभी इला अयन अरसलतनी इला हजरिन हदीदिन, ओ अब्बा जान तुमने मुझे किसके पास भेज दिया, वो पत्थर नहीं वो तो लोहे की चट्टान है, लोहे की चट्टान, मैं मुसलसल 3 दिन से कोशिशें कर रही हूँ कि एक नज़र उठाकर मेरी तरफ देख ले, लेकिन एक निगाह तक उसने मेरी तरफ नहीं डाली।
बाद में हमीद बिन उमर रहमतुल्लाह अलैह बाहर निकले तो साथियों ने पूछा कि भाई कैसे बचाया, किस अंदाज से बच गया, लड़की तेरे सामने खड़ी हुई थी। तो कहा कि जब वो दोशीजा मेरे सामने आई तो मेरे दिमाग में फौरन अल्लाह का कलाम आ गया कि कुल मुमिनीन यगुद्दू मिन अबसारिहिम व यहफ़ज़ू फ़ुरूजहुम ज़ालिका अज़्का लहुम इन्नल्लाह ख़बीरुन बिमा यसनऊन। कह दीजिए उन मुमिनीन से कि अपनी निगाहों की हिफाजत करें, अपनी निगाहों को गैर महरिमात पर ना डालें, किसी ने उनको कनकियों से भी देख लिया तो अल्लाह उन्हें देख रहा है। ये कलाम की एक आयत मेरे दिमाग में घूम रही थी और अल्लाह के सामने खड़ा होने का डर मुझे सता रहा था। मैंने सोचा अगर आज इसको देख लूंगा तो अगर अल्लाह के दरबार में किस मुंह के साथ में पहुंच जाऊंगा। लिहाजा मैं इस आयत को अपने सामने रखते हुए वहां से पछता पछाता निकला। फिर थोड़ी देर के बाद वो लड़की अपने बाप से बातें करके वापिस आई और कहा कि अभी तू अपने ईमान का बड़ा पक्का नजर आता है, तो अपने तकवे में बड़ा मजबूत नजर आता है, लिहाजा सुन ये शाही घोड़ा है और ये मेरे दरबार का महल का पीछे का दरवाजा है, यहाँ से तू निकल जा, अपना रास्ता ले ले, अगर तू इधर से जाएगा तो मेरा बाप तुझे मार देगा, तेरी जान बचने वाली नहीं है, लिहाजा महल के पीछे के रास्ते से चला जा तू बच जाएगा। मैंने उस घोड़े को लिया और पीछे के रास्ते से निकल कर जान बचा कर आया। मखरजा जो अल्लाह से डरते हैं अल्लाह निकलने के रास्ते उनके लिए बनाता है, अल्लाह तंगियों से निकलने के रास्ते उनके लिए बनाता है, जो तकवे की जिंदगी को अपने लिए मकसद बनाते हैं। तो ये मकसद बताया गया था रोजे रखने का, खाली भूखा रहना मकसद नहीं था, खाली तरावियों में खड़े होकर और इमाम साहब जब रुकू में जा रहे हो उस वक्त रुकू में जाकर नमाज पढ़ना मकसूद नहीं था। क्या हाल है हमारे नमाजों की और तरावियों की, क्या सूरत है? आपको देखें मस्जिदों की पिछली सबों की वो हालत होती है कि आमतौर पर एक बड़ा तबका वो होता है, बच्चे तो बच्चे होते ही हैं लेकिन उन बच्चों के साथ वो अकलमंद वो बड़े लोग जिनको अल्लाह ने समझ दिया, सोच दिया, सब कुछ दिया, इसके बावजूद भी पीछे खड़े होते हैं और जैसे देखते कि इमाम साहब या लमूम कहते हैं और रुकू में जाने वाले तो फौरन हाथ उठाकर रुकू में रखा बांधता और नमाज में शामिल हो जाता है। इस तराजी के साथ क्या अल्लाह तकवे की जिंदगी हमें अता फरमाएंगे? और ऐसे रोजे जिन रोजों के अंदर झूठ नहीं छूट रहा है, दगाबाजी नहीं छूट रही है, आंखों का जिना नहीं छूट रहा है, कानों का जिना नहीं छूट रहा है और न जाने कौन कौन से गुनाह जो रमजान के अलावा महीने में करते थे और इस महीने में भी हम कर रहे हैं, तो रोजे रखवाने का मकसद ही हासिल नहीं, सिवाय भूखा रहने के और कुछ हासिल नहीं। मकसद है रोजे का, मकसद बेमकसद जिंदगी गुजारना एक अकलमंद इंसान की शनाख्त नहीं है, पहचान नहीं है कि बामकसद जिंदगी गुजारता है। जैसे कि मैंने शुरू में ही कहा कि बाजार में जाता है तो किसी मकसद के तहत जाता है, ट्रेन में सफर पर जाता है तो किसी मकसद के तहत ट्रेन में सवार होता है, बेमकसद नहीं सवार होता है। ऐसे ही 30 दिन के अगर रोजे रख रहा है कोई और रोजाना 20 रकात दराजी कोई पढ़ रहा है तो इसका भी मकसद है कि तकवे की जिंदगी हमारे अंदर आ जाए, तकवे की सिफात मेरे और आपके अंदर आ जाए, वही इंसान कामयाब है। इसीलिए कुरान पाक बारहा कुरान पाक में तज़किरा कर रहा है कि इन्नल मुत्तकीन फी ज़िलालिन व उयून, के मुत्तकी ही होंगे जो सायों के अंदर होंगे और चश्मों के अंदर होंगे। और कहीं फरमाया जा रहा है कि इन्नल मुत्तकीन मफाज़ा, के मुत्तकियों ही के लिए बहुत बड़ा आखिरत में मैदान होगा और कामयाबी का मैदान होगा। और जहां जहां कामयाबी का तज़किरा किया गया वहां मुत्तकियों के साथ जोड़ा गया कि तकवे वाले ही कामयाब होंगे। वइन मिनकुम इल्ला वारिदुहा काना अला रब्बिका हतमन मक़दिया सुम्मा नुनजिल लदीना तक़ौ, कि जब उस सिरात पर जो लोग आएंगे और अल्लाह का हतमी फैसला जब हो चुका होगा कौन जन्नत में जाएगा और कौन जहन्नम में जाएगा और कौन होगा जो इस पूरे सिरात से कट कट कर गिरेगा, सुम्मा नुनजिल लदीना तक़ौ, उन्हीं लोगों को हम नजात देंगे बचाएंगे जो मुत्तकी होंगे। मुसलमानों के साथ कामयाबी का नहीं बतलाया गया कि मुत्तकियों की कामयाबी की अलामत बतलाई गई, और कुरान पाक भी हिदायत है मुत्तकियों के लिए कि हुदल लिल मुत्तकीन कहा गया, यह कुरान पाक मुत्तकियों के लिए राह हिदायत है। तो कामयाबी का मैयार बतलाया गया, आखिरत की कामयाबी का, जन्नत की हुसूल का, जहन्नम से बचने का कि क्या मैयार है, कल आप एक कौसर पीने का क्या मैयार है कि मुत्तकी बनकर आओ, तकवे वाली जिंदगी लेकर आओ तो कामयाब है वरना आप नाकाम हो। मोमिन होकर तकवे वाली जिंदगी ना अगर कोई लाए तो ये नाकाम है।
मेरे अजीज साथियों, बहुत सारी रिवायतें हैं अहादीस के अंदर, बहुत सारे तकवे के बारे में आप फजाइल सुनेंगे, क्या क्या वाकयात मैं आप हजरात के सामने रखूँ। तकवे के तीन दर्जात होते, तीन स्टेप्स, एक दो तीन, फर्स्ट सेकंड थर्ड, ऐसे तीन स्टेप्स उलमा ने बतलाए तकवे के। एक तो वो है पहला स्टेप जो मेरे और आपके साथ होता है, जो हमारे लिए बताया गया है कि जिस तरह एक बाप ने या एक किसी माँ ने अपने बच्चे से कहा कि बेटा वो कांच के गिलास में पानी लेकर आओ, बच्चा कांच के गिलास में पानी ला रहा है, गलती से हाथ से कांच का गिलास फिसल कर टूट गया, नीचे गिर जाता है, टूट जाता है। जब गिलास टूटता है तो उस बच्चे के दिल में जो कैफियत पैदा होती, जो कैफियत पैदा होती, ये किसी बाप ने किसी माँ ने बच्चे से कहा हो कि बेटा जाओ बाजार से सौदा लेकर आओ, बच्चा गया मीठा तेल लाने के लिए, लेकिन रास्ते में डब्बा उलट गया और तेल उसके हाथों से छूट कर गिर गया, सारा जमीन पर गिर गया, तो उस बच्चे के दिल में क्या कैफियत पैदा होगी कि अम्मी क्या कहेंगी, अब्बू क्या कहेंगे, अब मुझे मारेंगे, मैंने कांच का गिलास तोड़ दिया हूँ, अब्बू क्या कहेंगे। देखा है, आप खुद मुआवजा करें, कभी कोई माँ बाप का हुक्म टूटता था या कोई चीज़ तोड़ फोड़ देते थे तो दिल में कैफियत पैदा होती, एक डर पैदा होता कि अब वो क्या वो दिखाऊंगा। एक ऐसी ही कैफियत बेआईनी, इसी तरह से एक कैफियत एक मोमिन के दिल में पैदा हो जाए कि नमाज छूट रही है, रोज़ा छूट रहा है, तरावी छूट रही है, तो अल्लाह को क्या वो दिखाऊंगा, किस मुँह के साथ अल्लाह के सामने पेश होंगे। जिस तरह एक गिलास के टूटने पर एक बच्चे के दिल की कैफियत तो बन जाती है, उसी तरह अल्लाह के किसी हुक्म के टूटने पर यही कैफियत एक मुसलमान की पैदा हो जाती है। यह होता है तकवे का पहला दर्जा कि कितने अल्लाह के अहकाम है जो हमसे छूट जाते, कितने अल्लाह के ऐसे अहकाम है कि जो जिसके साथ हम बेपरवाही, बिल्कुल लापरवाही बरतते, हमें एहसास भी नहीं होता है कि अल्लाह के हुक्म छूट रहा है, मेरी ज़िंदगी से निकल रहा है, नबी का कोई तरीका मेरी ज़िंदगी से छूट रहा है। कैफियत पैदा हो जाए दिलों के अंदर कि अल्लाह का हुक्म टूटा है, मैं अल्लाह को क्या मुँह दिखाऊंगा, किस मुंह के साथ अल्लाह के सामने पेश होगा। ये गिलास टूटा है, कांच के गिलास से ज़्यादा अहमियत अल्लाह के हुक्म की है, अल्लाह का हुक्म माने रखता है। और एक दूसरा दर्जा होता है, ये तो था पहला दर्जा जो मेरे और आपके लिए बताया है, हम सब लोगों के लिए ये पहला दर्जा, बस इतनी सी कैफियत अगर पैदा हो जाती है तो समझ लो कि तकवे का चस्का हमें लग गया। और दूसरा दर्जा ये होता है जो बड़े बड़े हजरात का होता है, हजरत इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह, जो वक्त के बड़े फकीह हैं, वक्त के बड़े इमाम हैं, 40 साल तक ईशा के वजू से फजर की नमाज पढ़ी, इस चीज़ का हकीकत का इनकार कर देना, तारीख से इनकार करना लाजमी आता है। अगर कोई शख्स इस बात को ना मानता है तो गए कि तारीख का इनकार करता है। किताबों में लिखा है कि 40 साल तक ईशा के वजू से फजर की नमाज पढ़ा करते थे इमाम आज़म अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह, 52 हज ऐसे किए थे, घर से लेकर बैतुल्लाह तक पैदल गए, पैदल आए, पैदल गए, सवारी का इस्तेमाल नहीं किया, 52 हज। और इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह की इबादत का यह आलम होता था कि पूरे महीने में रमज़ान के 61 कुरान करीम ख़त्म किया करते थे, 61 कुरान करीम मुकम्मल किया करते थे, एक दिन में पढ़ा करते थे और एक रात में पढ़ा करते थे, पूरे 30 दिन में 60 कुरान ऐसे होते थे, एक दिन में और एक रात भर में, और एक कुरान करीम रोज़ाना तरावी में जो पढ़ी जाती थी, इस तरीके से 61 कुरान करीम इमाम आज़म अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह पढ़ा करते थे। कैसी ज़िंदगियाँ थी इन लोगों की, क्या ज़िंदगियाँ थी लोगों की, कैसी इबादतें इनकी ज़िंदगी में रच बच गई थी। हज़रत शेखुल हदीस रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं, जो जिन्होंने फजाइल आमाल लिखी, वो कहते हैं कि हमारे मर्दों का तो क्या आलम, हमारे घर को की औरतों की ये सूरत हाल हुआ करती है कि घर के काम काज करते हुए 15-15, 20-20 बारे रोज़ाना पढ़ लेती, घर की औरतों की ये सूरत हाल होती कि घर के सब काम कर रही है, बच्चों को दूध भी पिला रही है, खाना भी पका रही है, बर्तन भी मांझ रही है और कपड़े भी धुल रही है, और इसी के साथ साथ अल्लाह की इबादत का ही आलम है कि रोज़ाना 15 बारे तिलावत कर देती है। ये खवातीन का ही आलम, मर्दों का तो कुछ नहीं। आज तो मर्दों की भी सूरत हाल बिगड़ी हुई है, अल्लाह माफ करे, हकीकत है मेरे अजीज साथ, हकीकत है। एक कुरान करीम भी शायद किसी की मुकम्मल होती हो, एक कुरान करीम शायद ही किसी की मुकम्मल होती हो। एक निज़ाम बनाए मेरे अजीज साथियों, अभी एक जुमा गुजरा है, दूसरा जुमा रमज़ान का आया है, अभी अल्लाह ने मौका दिया है
अगर कुरान करीम अभी पढ़ना शुरू ना कियो तो शुरू करे, कुछ ना कुछ सीखने का एक निज़ाम बनाए। वो लोग जिन्हें कुरान करीम आता है तो वो कोशिश करें कि कम अज़ कम रमज़ान के महीने में 2 कुरान करीम मुकम्मल करें। मस्तूरात भी ऐसे निज़ाम बनाए, मस्तूरात भी माशाल्लाह पीछे की गली में सुन रही हैं, मस्तूरात भी निज़ाम बनाए। आमतौर पर मस्तूरात में ज़्यादा रुझान होता है, घर की ख़वातीन में आज भी है ये बात। आप देखेंगे कि घर में औरतों का निज़ाम होता है कि बार बार पूछती है आपके कितने पारे हो गए, आपने 10 पढ़े, मैंने 5 हो गए, मेरे 6 हो गए, मेरी कुरान हो गई, 2 कुरान। पहले भी हुआ करता था मर्दों में, नौजवान बच्चों में निज़ाम होता था और पूछते थे एक दूसरे से, लेकिन जब से मोबाइल जैसी लाइन लानत ये आई है उसके बाद से निज़ाम भी खत्म हो गए। पूछने का किसी को रिवाज ही नहीं, पढ़ते नहीं तो पूछेंगे क्या, पढ़ते नहीं तो क्या पूछेंगे। निज़ाम हुआ करता था, लोग मस्जिदों में बैठते थे कुरान करीम की तिलावत के लिए और मस्जिदों में आते आराम करने के लिए, बटन डाले आराम से सो जाएंगे, कूलर लगाया है, पानी भर रहे, लोग खिदमत कर रहे और हमारा मशगला है कि हम आराम से मस्जिद की चटाई को ख़राब करें। कोई बुरी बात नहीं, आप सोइए, रमज़ान का महीना है, आप एहतिकाफ की नीयत करके सोए, आपको सवाब मिलेगा। लेकिन क्या कुरान करीम की तिलावत भी हमसे हो रही है, क्या अल्लाह का जिक्र करने का मौका भी हमें मिल रहा है, इस बात की तरफ भी तवज्जो दी जाए। रमज़ान का महीना है, इस महीने में हम बस आराम से लेटे रहेंगे क्या रोज़े का मकसद इससे हासिल हो जाएगा? सिवाय भूखा रहने के कुछ नहीं मिलेगा मेरे रिश्ता। कुछ अल्लाह का जिक्र भी कर लिया जाए, कुछ कुरान करीम की तिलावत भी कर ली जाए। वो लोग जिन्हें कुरान करीम नहीं आता वो कुरान करीम पर उंगलियां फेरे के हाजा कलाम रबी, ये मेरे रब ने सच फरमाया है, और इतना ही कहे तो उनकी नजात के लिए काफी हो जाएगा, ये मेरे रब ने सच फरमाया है, मेरे रब ने सच फरमाया है। और फिर कुरान करीम को सीखने का निज़ाम भी बनाए, ये नहीं कि अभी बता दिया गया कि बस हाथ फेर सकते हैं, इसका मतलब ये नहीं, सीखने का एक निज़ाम भी हो। बहुत सारे हाफिज हमारे महल्ले के अंदर हमारी बस्ती में छुट्टियों में आए हुए होते और खाली होते, पकड़ ले आप ये ना देखें कि मैं 60 साल का और 40 और 50 साल का और मेरे सामने का 14 और 15 साल का बच्चा हाफिज कुरान है, नहीं, शर्म की कोई बात नहीं, आप उससे कुरान करीम सीखे, आज यहाँ शर्मिंदा हो जाए कल क़यामत के दिन शर्मिंदगी अल्लाह महसूस नहीं करवाएगा। उनसे सीखे कुरान करीम, अलिफ बा से सीखे आप, कोई ज़रूरी बात नहीं कि कुरान करीम आज पढ़ना आ जाए, नूरानी कायदे से आप सीखें, लेकिन कुछ निज़ाम बनाए, निज़ाम बनाना चाहिए। तो ये मामूल हुआ करता था औरतों के पढ़ने का भी और मर्दों के पढ़ने का भी, शायद आजकल ये ख़त्म होता चला जा रहा है, ख़त्म होता चला जा रहा है। तो मेरे अजीज साथियों, तक़वे का दूसरा दर्जा था जो इमाम आज़म अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह का मैं आप हज़रात के सामने बतला रहा था कि 61 कुरान करीम पूरे रमज़ान में ख़त्म करते हैं और 40 साल तक बैतुल्ला का 40 साल तक ईशा के वज़ू से फजर की नमाज पढ़ते हैं, और फिर जब आखिर में 40 साल मुकम्मल होते हैं तो काबतुल्ला के सामने गए और काबतुल्ला का तवाफ किया और मकाम इब्राहिम के सामने खड़े होकर 2 रकात नमाज पढ़ी और पूरी 2 रकात के अंदर मुकम्मल कुरान करीम पढ़ा, और फिर सुबह जब फजर की अज़ान होने वाली थी तो मुल्तजिम को लिपट कर ये दुआएं मांगने लगे कि या अल्लाह मा अबदना हक़ इबादतिक व मा कदरना हक़ क़दरिक, या अल्लाह अबू हनीफा को जैसे आपकी इबादत करनी थी वैसे आज भी अबू हनीफा ने आपकी इबादत नहीं की, जैसे आपकी कदरदानी करनी थी वैसे अबू हनीफा ने आज भी आपकी कदरदानी नहीं की, अल्लाह आप मुझे माफ़ कर दें, आप मुझे माफ़ कर दें। हम थोड़ी थोड़ी इबादतों पर इतराते हैं, जो सब कुछ करके भी डरते थे, जो सब कुछ करके भी डरते थे, आज कुछ नहीं करके भी अल्लाह अफूर रहीम, अल्लाह माफ़ करने वाला है। मेरे अजीज साथी, अल्लाह पकड़ने वाला भी है, इन रब्बक लबिल मिरसाद, अल्लाह घात लगाकर बैठे हुआ है, जैसे शिकारी निशाना लगाकर बैठता है, शिकार जैसे आ जाए उसे हड़प लेता है, वैसे अल्लाह के फरिश्ते निशाना लगाए हैं कि कब मौका मिले और इसे उचक लिया जाए। इन रब्बक शदीद, तुम्हारे रब की पकड़ बड़ी सख्त है, बड़ी शदीद है। रब जैसे छोड़ता है माफ भी करता है, वैसे अल्लाह पकड़ता भी है, जैसे वादे हैं वैसे वईदे भी हैं। और याद रखे जो लोग ये सहारा लेते हैं कि अल्लाह की ज़ात बड़ी गफूर रहीम है, अल्लाह की ज़ात गफूर रहीम उन लोगों की दिलासा देने के लिए, ये लोग 40 साल तक इबादतें करते थे और काबतुल्ला को चिपट कर दुआएं करते थे कि अल्लाह आपकी हमने इबादत जैसे अदा करनी थी वैसे नहीं की, और जो मरते वक्त डरते थे कि अल्लाह मेरा आखिरत में क्या होगा, तो उन लोगों को दिलासा दिया जाता था कि डरो मत, अल्लाह गफूर रहीम है, अल्लाह माफ़ करने वाला है, परेशान मत हो। जो सब कुछ करते डरते थे उन्हें ही दिलासा दिया जाता, जो कुछ नहीं करके और बड़ी शान से कहता है कि अल्लाह का गफूर रहीम है, अल्लाह पकड़ने वाला भी है।
अल्लाह जहां बिल्ली को खाना ना देने पर जहन्नम में डाल देता है, और वहीं कुत्ते को पानी पिलाने पर जन्नत में भी डाल देता है। ये अल्लाह का निज़ाम है। अल्लाह जिसे चाहे माफ़ कर दे, जिसे चाहे पकड़ दे, कोई बोलने वाला नहीं। लेकिन हमारा अपना क्या अमल है? हम अपने पास कोई अमल भी तो रखते हैं या नहीं रखते कि अल्लाह के सामने किस रूह के साथ पेश हो जाएंगे? कि दूसरा तक़वा का दर्जा होता है, जो इमाम आज़म अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह का, कि इतना सब कुछ करने के बाद भी डर रहे कि या अल्लाह जैसे तेरी इबादत करनी थी वैसे आज भी अबू हनीफा ने तेरी इबादत नहीं की, लिहाजा मुझे माफ़ कर दे, मुझे माफ़ कर। एक सहाबी रसूल रज़ी अल्लाह ताला अन्हु रात भर अल्लाह का कुरान करीम नमाज में पढ़ रहे और तहज्जुद की नमाज में मशगूल है, सुबह उठकर अल्लाह से आजिज़ी के साथ दरख्वास्त कर रहे कि या अल्लाह मेरा मुंह तो इस काबिल नहीं है कि मैं तुझसे जन्नत की तलब करूँ, अलबत्ते इतनी दरख्वास्त करता हूँ कि जहन्नम की आग से मुझे बचा दे। कि जिनके लिए रज़ी अल्लाह अन्हु का परवाना दिया गया कि अल्लाह उनसे राज़ी हो गया था, वो अल्लाह से राज़ी हो गए और वो क्या कह रहे कि अल्लाह इस मुँह से मैं जन्नत कैसे मांगूंगा, कोई इबादत मेरे पास नहीं। और आज हम दो रकात पढ़ के अल्लाह से बड़े फख्र से कहते हैं कि अल्लाह जन्नतुल फिरदौस अता फरमा। कभी सोचा भी है कि मेरी दो रकात किस काबिल है कि अल्लाह के बारगाह में पहुंची या नहीं पहुंची होंगी, कि अल्लाह ने इसको कबूलियत का पैमाना दिया या नहीं दिया होगा? कि दूसरा दर्जा होता है मुत्तकियों का। पहला दर्जा तो वो था जो गिलास के टूटने पर एक बच्चे के दिल की कैफियत बनी थी, उसी तरीके का अल्लाह का हुक्म अगर टूट जाता है तो मेरे और आपके दिल की कैफियत पैदा हो जाए कि अल्लाह को मैं क्या मुझे दिखाऊंगा। दूसरा दर्जा तो इमाम आज़म अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह की इबादत के बारे में बतलाया गया था। तीसरा दर्जा एक होता है जो बड़े आला मकाम के लोगों को मिलता है, जो विलायत के इम्तिहान पर पहुँच जाते उन्हें अल्लाह ये दर्जे से सरफराज फरमाते, कि जिनकी ज़रा ज़रा भी गलती अल्लाह की निगाह में बहुत बड़ी गलती हो जाती है। जैसे कि परसों तफसीर में आया था 16वें पारे में कि मूसा अलैहिस्सलाम बयान कर रहे थे, कौम से खिताब कर रहे थे, मूसा अलैहिस्सलाम से किसी ने कह दिया कि मूसा सबसे बड़ा आलिम कौन है, सबसे बड़ा आलिम कौन है? तो मूसा अलैहिस्सलाम ने बेसाख्ता कहा था कि मैं हूँ सबसे बड़ा आलिम। जैसे मूसा अलैहिस्सलाम ने यह कहा, अगरचे कि मूसा अलैहिस्सलाम सही कह रहे थे रूए अर्श पर नबी से बड़ा कोई आलिम नहीं होता है ज़मीन पर, लेकिन अल्लाह को ये बात गवारा नहीं। एक नबी के शायद इशार नहीं क्यों कहे कि मैं ही आलिम हूँ सबसे बड़ा, फौरन गिरफ्त आई कि मूसा तुम सबसे बड़े आलिम नहीं हो। हमारा एक बंदा है जो एक दरिया के किनारे बैठा हुआ है, वो भी कुछ ना कुछ जानता है, तुम उसकी खिदमत में जाओ और कुछ इल्म हासिल करो। कि नबी है, थोड़ी सी बात जबान से निकल गई गिरफ्त हो गई। जितने बड़े मकाम पर इंसान फाइज होता है उतनी उसकी बारीक से बारीक गलती अल्लाह को बड़ी दिखाई देती है। और हम हैं कि गुनाहों पर गुनाह करते जाए, यहाँ तक कि हमारे दिलों पर काला नुक्ता लग जाता है गुनाह करते हुए, हमें एहसास भी नहीं होता है कि हम रमज़ान के महीने में झूठ बोल रहे हैं, हम रमज़ान के महीने में किसी को धोखा दे रहे हैं। मेरे अजीज़ों, तक़वा नाम सिर्फ जुब्बे का नहीं है, तक़वा नाम सिर्फ अमामे और पगड़ी का नहीं है, तक़वा नाम टखने के ऊपर पाजामा रख लेने का नहीं है, तक़वा नाम है दिल की कैफियत का। वो अशारा इला सदरिही अत्तक़वा हुना, अल्लाह के रसूल ने अपने दिल की तरफ इशारा करके फरमाया था कि तक़वा यहाँ होता है, तक़वा दिल में होता है। आपने फरमाया था कि क़यामत से पहले पहले कुछ ऐसे लोग आएंगे कि जिनके रेशम की तरह लिबास होंगे, नर्म और नाजुक लिबास पहनेंगे, जब वो बात करेंगे तो ऐसे लग रहा होगा कि उनकी ज़बान से शहद टपक रहा हो, शेरनी उनकी ज़बान से गिर रही हो, लेकिन उनके दिल वो भेड़िए की तरह दिल होंगे, भेड़ियों की तरह वो अपने सीनों में दिल रखते होंगे। कि तक़वा दिल की कैफियत का नाम है। तो तीसरा दर्जा वो लोगों का होता है जो बड़े इंतहाई अपने आखिरत के वहाँ के अतबार से पहुँचते। हज़रत अब्दुल्ला अंदलुसी रहमतुल्लाह अलैह, इससे पहले भी गुज़िश्ता साल शायद सुनाया हुआ वाक़िया, अब्दुल्ला अंदलुसी रहमतुल्लाह अलैह रास्ते से जा रहे थे, हज़ारों मुरीदों का शेख है, हज़ारों शागिर्दों का उस्ताद है अब्दुल्ला अंदलुसी रहमतुल्लाह अलैह, ऐसा लेकर चल रहे डंडे को पकड़कर। रास्ते में देखा कि कुछ ईसाई लोग हैं जो खिंजीर को चरा रहे हैं, खिंजीर चरवा रहे हैं। तो दिल में एक अजीब सी हकारत के ख्याल आया कि कैसे लोग हैं, अजीब लोग हैं, खिंजीर चराते खिंजीर, कैसी जिंदगियां हैं इनकी। हकारत से देखा किसी बंदे को, और गैर मुस्लिम यहूदी ईसाई है, फौरन अल्लाह की तरफ से गिरफ्त आई। आगे बढ़ते चले गए, मजमा साथ चल रहा है मुरीदों का, शागिर्दों का, आगे
आगे देखा कि एक ईसाइयों की खूबसूरत लड़की है, उस पर इनकी निगाह पड़ गई तो उसके फरिश्ता हो गए, उसके आशिक हो गए। शागिर्दों से कहा कि मुझे उस लड़की से शादी करनी है। शागिर्दों ने कहा कि हजरत आपके पास हजारों का मजमा मुरीदों का है, हजारों शागिर्द आपकी खिदमत में बैठा करते, आपको इससे खूबसूरत लड़कियां मिल जाएंगी। आप कहा इस ईसाई लड़की के पीछे जाते, कहा कि नहीं नहीं तुम सब यहां से चले जाओ, मैं अब तुम्हारे साथ नहीं होना, मैंने तो इसे शादी करनी है। उस ईसाई लड़की के घर पहुंचते, उससे उसके बाप से बात की तो उन लोगों ने ईसाइयों ने कहा कि देखो अगर तुम हमारी लड़की से शादी करना ही चाहते हो तो कुछ शर्तें तुम्हें माननी पड़ेगी, कुछ शर्तें माननी पड़ेगी। कहा कि क्या शर्तें? कहा कि सबसे पहले अपने मजहब को छोड़ दो, इस्लाम छोड़कर ईसाई बन जाओ। कहा कि तैयार हो अपना मजहब छोड़ने के लिए? तैयार। फिर क्या करना होगा? कहा कि शराब पीनी होगी तुम्हें, शराब पीनी होगी। ठीक है शराब पी लो। मैं शराब पी लिया, इससे शादी मुझे करना है। फिर क्या करना होगा? कहा कि ये जो खिंजीर है हमारे पास, इन खिंजीर को चलाना होगा, हाँकना होगा। क्या अल्लाह का बंदा था, कैसा अल्लाह का वली था अब्दुल्ला अंदलुसी रहमतुल्लाह अलैह। खिंजीर को हाँक रहे, खिंजीर चला रहे, जिससे बकरियां और भैंस चलाते ना लोग डंडा लेकर, जिस डंडे को टेक लगाकर खुतबा दिया करते थे, जिस डंडे को टेक लगाकर मुरीदीन को वाद इरशाद किया करते थे, आज उसी डंडे से खिंजीर को हाँकने पर अल्लाह ने मजबूर किया। अल्लाह की पकड़ बड़ी सख्त होती है। अल्लाह ये नहीं देखते कि विलायत के कितने बड़े मकाम पर बैठा हुआ है, जरा सी गलती क्या फौरन पकड़े, फौरन नीचे उतार दिए, रास्ते से जा रहे खिंजीर को हाँक रहे। शिबली रहमतुल्लाह अलैह जैसे बड़े बड़े शागिर्द उनके खदमत में बैठा करते थे, उनके हर से हल्के दस में बैठा करते थे। शिबली रहमतुल्लाह अलैह आए, पूछा कि हजरत ये क्या काम कर रहे हो, खिंजीर चलाते हो? अल्लाह से दुआ की थी शिबली रहमतुल्लाह अलैह मेरे शेख से मुझे मिलवा दे। ढूंढते ढूंढते तलाश करते आए, मुलाकात हो गई। कहा कि हजरत ये क्या काम कर रहे हो? 1,00,000 अहादीस के हाफिज थे, 1,00,000 हदीसों के, और ऐसे वैसे नहीं रिवायत के साथ 1,00,000 हदीस है, और कुरान करीम के पक्के हाफिज कुरान थे, पक्के हाफिज। कहा कि हजरत कुछ याद भी है या नहीं, या सब भूल गए? कहा कि भाई सारा कुरान भूल गया हूँ, सारा कुरान भूल गया हूँ, सारी अहादीस अल्लाह ने मुझसे भुलवा दिया। 1,00,000 हदीसों का हाफिज, हजारों मुरीदों का शेख, हजारों शागिर्दों का उस्ताद, ये कहते थे ताकि सिर्फ कुरान करीम की एक आयत मुझे याद है और हदीस पाक का एक टुकड़ा मुझे याद है। ताकि सुनाओ तो सही, अगर सुनाए तो सही क्या याद है? कहा कि कुरान पाक की एक आयत मुझे याद रही, वो ये थी कि मैं युदिल्लाहु फला हादिया लहु, जिसको अल्लाह गुमराह कर दे उसे कोई हिदायत नहीं दे सकता, जिसे अल्लाह गुमराह कर दे उसे कोई हिदायत नहीं दे सकता। मैं गुमराह हो गया, अल्लाह के अलावा कोई हिदायत नहीं दे सकता। और एक हदीस का टुकड़ा मुझे याद है, वो हदीस ये है कि मन बदल दीन हो बख्तलो, जो अपने दीन को तब्दील कर दे, किसी और दीन को इख्तियार कर दे, उसे कत्ल कर दिया जाए। मैं कत्ल करने के काबिल हूँ, वाजिबुल कत्ल हूँ। कहा कि हजरत अल्लाह से माफ़ी मांगे, फिर अल्लाह से रो रो कर माफ़ी मांगी। अल्लाह की तरफ से इल्हाम आया दिल के अंदर, जो अल्लाह के वली होते इल्हाम के जरिए अल्लाह कोई बात उन पर साजिश फरमाते। कहा कि अब्दुल्ला तुम बड़े विलायत के मकाम पर फायज थे होंगे, तुम्हारे बड़े चर्चे थे होंगे, लेकिन तुमने एक ईसाई को हिफारत की निगाह से देखा, वो बंदा हमारा था, तुम कौन होते थे उसको हिफारत की निगाह से देखने वाले? चाहे वो कुछ भी कर रहा था लेकिन बंदा तो मेरा था, वो मेरा तो बंदा था, आप कौन होते उसे हिफारत की निगाह से देखने वाले? कि खिंजीर से रहा है, हिफारत से देखा था। आज हम कितनों को हिफारत से देखते हैं, शराब पीता है, शराब पीता है, चोरी करता है, जो जो विलायत के मकाम पर बैठा हुआ है अल्लाह उसको नीचे उतारने पर हाजिर है, तो मेरा और आपका क्या हो जाएगा? मेरा जिस्सा, हमारी तो इंतहा भी नहीं है, ना हमारी वैसी इबादतें हैं, ना हमारे वैसे मुजाहदे हैं, ना हमारी वैसी मशक्क़तें हैं जो जैसे अकाबिर और सुलहा की हुआ करती थी। इतना सब कुछ होने के बावजूद वो डरते थे, और हम सब कुछ कुछ भी ना होने के बावजूद अपनी इबादतों पर हमें फख्र है। रोज़े का मकसद बताया कि तकवे की ज़िंदगी तुम्हारे अंदर आ जाए, यह है रोज़े का मकसद, कि ऐसी ज़िंदगी हमारी तकवे से मुत्तसिब और मुज़य्यन हो जाए कि कल क़यामत के दिन अल्लाह के दरबार में पहुँचे तो अल्लाह कहे कि ये कामयाब शख्स आ रहा है, ये मेरा बंदा आ रहा है, ये है मेरा हकीकी बंदा।
मेरे अजीज साथियों, 30 दिन भूखा रहना सिर्फ भूखा रहना मकसूद नहीं है, तरावी में कुरान सुनना मकसूद नहीं है, इसका मकसूद है खुदा से कलाम जो इसका निकलता है कि हमारी जिंदगियां तकवे से मुत्तफिस हो जाए, हमारी जिंदगियों के अंदर अल्लाह का डर आ जाए, अल्लाह का खौफ हो जाए। हजरत मुजद्दी रफ इमाम रब्बानी मुजद्दी रफ सानी रहमतुल्लाह अलैह बताया करते थे कि जिन्होंने अकबर दीन इलाही का जिन्होंने खला खमा किया था और उसके सामने खड़े हो गए थे, मुजद्दिद फिसानी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते थे कि रमजान का महीना अगर कोई शख्स इस नियत से पूरा महीना तहज्जुद पढ़ता है कि साल भर अल्लाह मुझे तहज्जुद की तौफीक देंगे तो 11 महीने अल्लाह उसे तहज्जुद की तौफीक देते, अगर कोई शख्स रमजान के पूरे महीने में अल्लाह की हलाल करता चीज़ों से बचता है, आपके लिए खाना हलाल था, पानी हलाल था, मशरूब हलाल था, बीवी हलाल थी, लेकिन इंसान रुका तो इसलिए रुका कि मैं रोजा हूँ, अल्लाह से डर है, अल्लाह का तकवा है। तो जिस तरह तुम एक महीने में अल्लाह की हलाल करता चीज़ों से अपने आप को रोकते हो, वैसे साल भर के 11 महीने में हमारा कोई कदम शराब खाने की तरफ ना उठे, हमारी निगाह अपनी बीवी को की तरफ नहीं उठती हलाल इस महीने के अंदर, तो साल के 11 महीनों में किसी और की लड़के की तरफ हमारी निगाह ना उठे, ये रोजे का मकसद है। तो फरमाते थे कि जो शख्स इस महीने में एक महीना इबादत ये नीयत से करेगा कि अल्लाह साल भर मुझे इसकी तौफीक दे, जो शख्स इस महीने में एक महीना पूरे नफिल के इबादत पाबंदी से करेगा तो साल के 11 महीने अल्लाह से तौफीक देते कि 11 महीने नफिल पड़ता है, अगर कोई शख्स अपनी निगाहों की हिफाजत अल्लाह के डर से इस महीने में करता है तो साल के 11 महीने अल्लाह उसे तौफीक देते कि अपनी निगाहों की हिफाजत करता है, तो अगर कोई शख्स को एक कैफियत हासिल हो जाती है कि तकवे की कैफियत उसे हासिल हो जाए तो समझ ले कि उसकी ज़िंदगी कामयाब, उसके रमजान का महीना कामयाब हो गया, उसकी तरावी अल्लाह ने कबूल फरमा दी, कहने वाला भी अमल का मोहताज है, सुनने वाले भी अमल के मोहताज है, अल्लाह ताला हम सबको कहने और सुनने से ज्यादा अमल की तौफीक अता फरमाए, आमीन। वाखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।